ਕੇ ਟੀਵੀ ਚੈਨਲ ਦੇਖ ਰਹੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਮੈਂ ਹਾਂ ਪੱਤਰਕਾਰ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਦਾ ਜਹਾਨ ਕਿਲਾ ਜੋ ਕਿ 20 ਸਤੰਬਰ ਨੂੰ ਦੇਸ਼ ਭਰ ਦੇ ਸਿਨੇਮਾ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬੀ ਨਵੀਂ ਮੂਵੀ ਫਿਲਮ ਲੱਗ ਰਹੀ ਹੈ ਦੇਸ਼ ਭਗਤੀ ਦੇ ਜਨੂਨ ਨਾਲ ਭਰੀ ਹੋਈ ਇਹ ਪੰਜਾਬੀ ਫਿਲਮ ਹੈ ਅੱਜ ਫਿਲਮ ਦੀ ਸਟਾਰ ਕਾਸਟ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਵਿਖੇ ਫਿਲਮ ਦੀ ਪ੍ਰੋਮੋਸ਼ਨ ਵਾਸਤੇ ਪਹੁੰਚੀ ਹੋਈ ਹੈ ਆਓ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਗੱਲਬਾਤ ਸਾਰਾ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਇੱਕ ਕਿਨਾਰਾ ਪਾਸੋਂ ਲਿਖਿਆ ਹੈ दुनिया ऑफ कंडीशनंस में देर से ट्रेन होते हैं या फिर उनका का गेम ही रहता है फिर वो साले चीज़ें सोच के एक कॉन्सेप्ट ऑफ द फिल्म के में अंडर द पोटेंशियल फॉर द जो हार्डशिप्स हैं ऐसे अपोवन पे एंटर जर्मन मिला लेकिन ये सिलसिला ये चलता रहता है जितना कि ना होना है वो पूछ अपना फर्स्ट फॉर द इसलिए एडवेंचर में तो बहुत सारे सारे इस या तो वैसे रणवीर ने इस पेटल लीड करा इसी चीज़ से तो अभी तो करेंगे कि पूर्ण सारे कॉस्ट पुलिस आना इंतज़ार डेडिकेटी कर देती है कि हम्म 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 हम यार अगर कोई भी अगर टाइम और पैसा दोनों हो एक सीधा गली से सीधा कोई डॉक्टर ले के वो इतना होगा ये मतलब क्या है जब थोड़ी सी की ठीक मुंह लेके गए अकेला मैं सुनूं है इतना प्यार होया था अच्छा तो जब होनेगा तो फिल्म दे दी जाएगी ना तुझे सोले ना ये पत्रकार ना सुन नहीं भाई मैं तो कह रहा हूं और जिस चीज गलत है वो सारे सीबी वाले समझ रहे हैं इधर फिल्टरिंग आपका करता सिर्फ साधन वगैरह कितना भी यार करता आपको बहुत सारा समन्वय आईसीआईसी से प्रोसेस हो सकता सिर्फ वो सब लेते हैं दिस इज वेरी गुड है उन्हें पता है जब हमें सीएन और सीएन की बहुत बहुत हो गया है पर आपा का मतलब है आप बोल की लगा रहे हैं ये विचार वाला सच नहीं है तो बिल्कुल शेयर का मतलब है ना कि एजाइल पर और और एडेंस पंजाब की एक बिजली उद्योग के दायित्व सब शो की पक्का मैं एजाइल मिस्टर डांस इसे बिल्कुल सही मानता हूं दैट चैलेंजिंग है क्योंकि मेरा बिलीफ है कि लेकिन भविष्य में शिकायत आती हो गया बिजली उद्योग हो गया तो वो एक तरह से मतलब वो व्यवसाय है अपना दूसरा है इसलिए میں کھا لگا میرے سے رو لے آیا تصویر سنگ دا جینو سارے پیار والے دکھا گئے تے بڑی جولی دا کریکٹر ہے بڑا پیارا کریکٹر ہے تے میرے دل دے کاں غریب ہے کیونکہ جدو ہمے بات چیت کرنے چاہیے تے او اتنا سڈے مطلب سبھاں سبھاں دے دوران اتنا کو سادے اندر چلنا لگے کہ او ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਚੱਲਦਾ ਸੀਗਾ ਮਤਲਬ ਦਿਮਾਗ ਹੀ ਸੁੱਕੇ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਯਾਰ ਸਤਾ ਹੋਰ ਕੀ ਕਰ ਸਕਦਾ ਅੱਛਾ ਇੱਕ ਸਰ ਉਹ ਵੀ ਆਡੀਸ਼ਨ ਹੀ ਕੀਤਾ ਪਿਆ ਇਹ ਜਿੱਦਾਂ ਸੋਡੀ ਜਾਂ ਆਡੀਸ਼ਨ डायरेक्टली ਅਹ ਮੈਨੂੰ ਮੈਨੂੰ ਜਿਹਨੇ ਆਡੀਸ਼ਨ ਦਾ ਫੋਨ ਆਇਆ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਸੀਓ ਦਾ ਫੋਨ ਆਇਆ ਕਿ ਯਾਰ ਅੱਪਾਂ ਆਡੀਸ਼ਨ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਆਜੋ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਤੇ

ਬਟ ਐਕਜ਼ੀਗਿਟ ਜੋ ਸੁੱਖਾ ਹੈ ਜੋ ਸੁੱਖੇ ਦਾ ਕੈਰੈਕਟਰ ਹੈ ਉਹ ਨਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਲੀਜ਼ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਆਪ ਦੇ ਸੀਨੀਅਰਸ ਲੋਗੀ ਕਿ ਆਪ ਦੇ ਉਸਤਾਦਾਂ ਨੂੰ ਆਪ ਦੇ ਟੀਚਰਸ ਨੂੰ ਕਿ ਬਸ ਨਹੀਂ ਵਿਖਾ ਸਕਦੀ ਮਤਲਬ ਹੁੰਦੇ ਨਹੀਂ ਕੇਵਲ ਲੈਨ ਵਾਲੇ ਬੱਚੇ ਤੇ ਮੈਂ ਉਹਦਾ ਹੀ ਹੈਗਾ ਤੇ ਮੈਂ ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਫਸਟਾ ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਦੇਖੋਗੇ ਫਸਟ ਲਾਈਨੇ ਦੇਖੋਗੇ ਆ ਮੈਂ ਖੜਿਆ ਕਿ ਮੈਂ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਬੋਲਦਾ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿੱਦਾਂ ਲੱਗਿਆ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਹੈ ਇੱਕ ਮਤਲਬ ਕਿ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਆਇਆ ਸੀ ਮੈਂ ਆਈਪੀਐਸ ਅਫਸਰ ਬਣਨ ਆਇਆ ਸੀ

ठीक है आ, उसके बाद में जब ये मौका मिलता है तो बड़ी बड़ा बुरा लगता है तो यार मुझे ये करना पड़ रहा है क्योंकि मैं इतना पढ़ा नहीं पर तो कहते हैं कि कुछ मतलब समझे के बेटर देन तो फिर इसके लिए अप्लाई किया और उससे जॉब मिल गई तो वहां से फिर वो कैसे चेंज होता है अपनी वॉइस सुनता है बोलती है क्या कि अपना खुद का कोई कैरेक्टर है मतलब आप किसी के नाम पे जो है डीडी आपने कुछ हिंदी बोल साधारण हिंदी वाली पुलिस के हां मैं पूरी फिल्म तो में हिंदी बोलता हूं अच्छा फर्स्ट ऑफ ऑल आपका नाम क्या है राज ये मेरी पहली फीचर फिल्म है पंजाब में या इंडिया में बनी मेरी पहली फीचर फिल्म है वैसे इस फीचर का कांसेप्ट तो बेसिकली यह है कि कहानी दर्शाती है या एक आम बोल वाले की सुंदर शक्ल नॉर्मली यूज होता है यूज के जो एस्पिरेशन होते हैं और फिर उसके बाद उनकी दोस्ती होती है प्यार करते हैं वो तो ये सारे एलिमेंट्स हैं फिल्म के अंदर और सबसे बड़ा कि जब ही हमको पता चलता है कि एक ग्रुप ऑफ फ्रेंड्स के बीच में हम खेलते खेलते बड़े होते हैं फिर थोड़े समय के बाद हमें पता चलता एक तो ठीक है लेकिन मुझे और करना है और वहाँ कैसे अराइव होते हैं वो समझाया होगा ये किसी ने माइंड पूछेगा कि इस तरह तो ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਸਨ ਇਹ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਬਿਲਕੁਲ ਇਹ ਮੰਨਦੇ ਕਿ ਜਦੋਂ ਇਹ ਜਹਾਜ਼ ਕਿ ਫਿਲਮ ਬਣਾਈ ਜਾਏ ਤਾਂ ਇਹਦਾ ਪਾਸਾ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਉਹਨੇ ਵਿਚਾਰ ਕਿਸਾ ਘੜੇ ਕਿਤੇ ਹੈ ਕਿ ਕਿਦਾ ਸੁਨੈ ਰੱਖਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿ ਕਿ ਉਹ ऑलरेडी ਪਹਿਲਾਂ ਉਹ ਕੈਪਚਰ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸੂਗਾ ਤੇ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨੇ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਹੀ ਤਾਂ ਹੋਇਆ ਸਬਸ ਕਿ ਕਿੰਦਾ ਬੰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕੀ ਕਰਦਾ ਹੁੰਦੇ ਆਰੇ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ किसी को बहुत चले थे उससे लिखना पड़ता है बहुत इजी होता है ए कोई निश्चित और डोबर ने जैसे कहा ए फिर डोबर ने सारी स्क्रिप्ट लिखी फिर उन्होंने जो तो कैरेक्टर सही जैसे कहे मैंने कि मतलब ना संजू और मैं सुखा और मैं कब राखी ना बाप देखा रहेगा उन्हें ना उन्हें तो दिमाग स्पीक सिखा के मेरे तो आ जाएगा फिर तो वो बहुत तो सही कहा फिर डायरेक्टर सर ने लेकिन इट इज गुड कि पंजाबी भी पंजाबी इंडस्ट्री इसको लेके मेन बैक अधिक सीरियस से कि सर टेक यू चैनल वहां मैं डॉक्टर शोया एक प्रोफेशनल है अगर कोई गलती से सो लो सुनो वो वो ना एक और ही होता सैक्रिटी आई वाज सो हैप्पी कि मैंने सारा कल हफ्ते कन्वर्सेशन किया मैं पंजाब मेन तक अभी आज तक बोल ले आया कि वो प्रोफेशनल है या तो वो अच्छा नहीं कुछ करना है या नहीं करना होता है ये बहुत कुछ है सिर्फ ऐसे कि लेग पर बैठेगा सपनों उस कैपिटल की बहुत गहरीता है आप तब गया सपनों से सो हैप्पी कि ये चीज तो है कि फिर जहां के अलावा ये वैसे चारै धर्मों को छाये गए हक के नेचर इंटीग्रेशन पर बात कर रहे हैं कि कोई बात नहीं करेगा किसी भी चीज से है क्या ना वो सब फंडा लगा सोसाइटी तो इसी येरी सिनेमा है ना वो सोसाइटी के रिफ्लेक्शन है कि पापा जी इस सिनेमा लव से अपा इज सिक्योरिटी लोग को करेंगे से कौन करेगा इसी नेचर इंटीग्रेशन वाले अपा कर रहे हैं अपा डेडिकेटेड केस कर लो ऑल द फर्स्ट रिस्पांसर्स देखिए अभी वर्दी पाके तुम भी उनका मान पी होता है आप अपन प्रमोशन भी वर्दी जो पा रहे हैं क्योंकि सब खुशी है ये आप आए हैं क्या तो आप अपन जहाँ पुलिस का पार्ट है क्या मैं किस किसी और भी स्कूल बोल रही हूँ पाया चीज़ सोंदा ही इनका होना है पूरी खुशी है तो ये तो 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 जो तो तो भी चीज़ अपन वो सर्जी ना भी � इसे की ट्रेनिंग ढ़ाई के लिए है। बोले पाले की चैंपियनशिप चाहोगे जहाँ न केवल बैठ कर रहे हैं तेरे बलात्कार हो रहे हैं तेरे। बहुत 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 आवश्यक है, लेकिन उसके बाद बिल्कुल बात नहीं होगी। ट्रेनिंग के उतने चल बुलाने को सॉफ